नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा खांसी के बारे में जिसे कफ बोलते हैं। दोस्तों, इसकी होम रेमेडीज क्या क्या हैं। सबसे अच्छा है हनी। आप शहद को चाटिए 1 चम्मच में ले करके, ये हमारे पूरे थ्रोट को ठीक करता है। आप दोस्तों हनी के साथ थोड़ा हर्बल टी भी मिला सकते हैं। दोस्तों, जिंजर यानी अदरक भी हमारे खांसी के लिए बहुत अच्छी होम रेमेडी है। पिपरमिंट भी खांसी के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। इसमें मेंथॉल होता है जो हमारे नर्व्स के एंडिंग्स को इरिटेट नहीं होने देता और कफ को रोकता है। तो आप पिपरमिंट की चाय ले सकते हैं, ये कफ को काफ़ी कम करता है। धन्यवाद।